जय हिंद मेरे प्यारे दोस्तों, कैसे हो आप। उम्मीद करता हूँ जहाँ भी होंगे अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे। आपकी तैयारी बहुत अच्छी चल रही होगी दोस्तों। यहाँ पर चित्तरंजन लोकोमोटिव वर्क्स जो है उसके अंदर अप्रेंटिसशिप की जो पोस्ट है वो निकल के आ चुकी है। तो मैं आप लोग को इस वीडियो के अंदर बताने वाला हूँ तो कितना पोस्ट है, किस तरीके का यहाँ पर आपका जो है ये वैकेंसी होने वाला है, और यहाँ पर क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया सेट है इसके लिए, और क्या फ़ी दे के आप इस पोस्ट के लिए आवेदन कर सकते हैं, क्या लिंक होगा दोस्तों, कब से कब तक आवेदन होगा, सारा जानकारी हम इस वीडियो के अंदर देखने वाले हैं। तो बने रहिएगा वीडियो के अंत तक ताकि आपको सारा जानकारी आसानी से मिल जाए दोस्तों। और अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लीजिएगा, क्योंकि दोस्तों इस चैनल पर आप लोगों के लिए गवर्नमेंट जॉब से रिलेटेड सारी जानकारी, टेक्निकल, नॉन टेक्निकल और योजना से रिलेटेड अपडेट सारा कुछ एक ही चैनल पर मिलता है दोस्तों आपको। तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लीजिएगा दोस्तों, और इस वीडियो को जितना हो सके अपने दोस्तों में शेयर कर दीजिए ताकि उनको भी जानकारी मिल जाए। हम यहाँ जो है इसके इम्पोर्टेंट डेट की बात कर लेंगे दोस्तों। तो आप इसका जो रजिस्ट्रेशन है वो कर सकेंगे दोस्तों 3 अक्टूबर तक यहाँ से। और आप जो है एज लिमिट की बात करेंगे इसका तो 15 साल अगर आप मिनिमम एज लिमिट है आपका तो आवेदन कर सकते हैं, और 24 साल जो है इसका मैक्सिमम एज लिमिट है दोस्तों। फिर भी इसके अंदर आपको छूट जो है इसके रूल के अकॉर्डिंग देखने को मिल जाएगा। अगर आपने 10 के बाद ITI किया है रिलेटेड टू ट्रेड तो आप इस फॉर्म को भर सकते हैं। बिना आवेदन फ़ी दिए आप इस फॉर्म को आवेदन कर सकते हैं दोस्तों। कोई भी फ़ी आपको यहाँ पर नहीं लगने वाला है, सबसे अच्छी बात है यहाँ पर। वैकेंसी डिटेल में हम यहाँ पर जो है अलग अलग डिपार्टमेंट के अंदर जो है दोस्तों यहाँ पर जो है अलग अलग ट्रेड वाइज वैकेंसियाँ निकल के आ रही है। यानी कि फिटर के लिए 200 पोस्ट, टर्नर के लिए 20, मैकेनिस्ट के लिए दोस्तों यहाँ पर जो है 16 पोस्ट, 56 पोस्ट है दोस्तों, और वेल्डर के लिए यहाँ पर 88, इलेक्ट्रीशियन के लिए 112, और यहाँ पर जो है AC रेफ्रिजरेटर के लिए 4 पोस्ट है, और पेंटेड के लिए यहाँ पर 12 पोस्ट है दोस्तों। इसके अंदर जो है आवेदन होना स्टार्ट हो चुका है। डायरेक्ट आप वीडियो के अंदर डिस्क्रिप्शन में जाके लिंक पर क्लिक करके ही आवेदन कर सकेंगे, और इसका नोटिफिकेशन भी आप मेरे टेलीग्राम लिंक पर मिल जाएगा दोस्तों। वहाँ से है जो आप जुड़ कर ले सकते हैं। सारा सुविधा जो है दोस्तों हम यहाँ पर प्रोवाइड करवाने की कोशिश करते हैं। तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लीजिएगा, और अपना दोस्तों प्यार इस चैनल पर बनाए रहिएगा। वीडियो को ज़रूर से लाइक करेंगे दोस्तों। एक लाइक आपका मुझे मोटिवेशन करता है, और आप लोगों के लिए इसी तरीके का वीडियो मैं खोज के लाता हूँ दोस्तों। मिलते हैं किसी अगले अपडेट के साथ में, तब तक के लिए जय हिंद दोस्तों।